नमस्ते। मैं डॉक्टर कंचन गुप्ता आज आपको श्री बटुक भैरव जी के कवच का पाठ करके सुनाऊंगी। ये कवच क्या है? जब हम ईश्वर का नाम लेते हैं तो हमारे चारों ओर एक ऐसा घेरा बन जाता है जो वज्र के समान, एक किले के समान, दुर्ग के समान हमारे शरीर, आत्मा, मन और मस्तिष्क की रक्षा करता है। हम कवच का पाठ करके इस संसार में सुरक्षित हो जाते हैं। हम अभय हो जाते हैं। कोई भी बुरी शक्ति, जैसे बुरी दृष्टि, हमारे शत्रुओं की दृष्टि, राक्षस, ब्रह्म राक्षस, डाकिनी, शाकिनी, योगिनी, राक्षसी शक्तियाँ, भूत प्रेत पिशाच हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। ये कवच हमारे जीवन का वह सुरक्षा घेरा है जिसे कोई भी बुरी शक्ति भेद नहीं सकती। ये कवच भी शब्दों का संयोग है। ये शब्द ही ब्रह्म होते हैं। किसी को हम इन्हीं शब्दों से प्रताड़ित करते हैं, गाली देते हैं और इन्हीं शब्दों के प्रयोग से हम मंत्र बनाते हैं, मंत्र रचते हैं और ब्रह्मांड की सकारात्मक या नकारात्मक ऊर्जा को अपनी तरफ आकर्षित करते हैं। आपको सुनकर हैरानी होगी कि इस्लाम में भी इस तरह के कवच हैं, लेकिन इस्लाम धर्म या ईसाई धर्म के अनुयायी भी इस सत्य को नहीं जानते। हर एक देवता के अनंत रूप हैं, अनंत शक्तियाँ हैं। तो जब हम स्वयं को कवच से आच्छादित करते हैं, ढकते हैं, तो हम उस देवता के विभिन्न रूपों का स्मरण करते हैं। हर रूप हमारे शरीर के प्रत्येक अंग की रक्षा करने वाला है। तो आज हम बटुक भैरव जी से प्रार्थना करेंगे। वे बटुक भैरव बहुत सुंदर हैं, एक बच्चे हैं। उनके विशाल